दोस्तों ये देखिए कनेर का पौधा है। देखिए इसमें कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और ये कनेर का पौधा इस समय बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। अगर आप अपने गार्डन में कनेर का पौधा लगाना चाहते हैं तो इसको अभी कटिंग से लगा सकते हैं। कटिंग से लगाएंगे तो अगले साल आपका ये ग्रोथ कर लेगा और इतनी फ्लावरिंग दे देगा। ये पौधा भी मैंने कटिंग के थ्रू ग्रो करा था और इसमें देखिए गुच्छों में फूल आते हैं। और ये मैंने, आप सोचोगे बड़े गमले में लगा रखा, देखिए ये छोटे गमले में लगा रखा मैंने और ये कटिंग के थ्रू ग्रो करके ये अब इसको 1 साल हुआ है। और आप भी अपने अगर गार्डन में लगाना चाहते हैं इसको तो इसको गमले में लगा सकते हैं। इसको कम से कम 12 इंच के गमले में लगाइए तो आपका ये पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा और इसमें फ्लावरिंग भी आप अच्छी ले पाओगे।